तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू एक धमाकेदार वीडियो में रचित गेमिंग की चैनल पे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग खेलने जा रहे हैं। अब इस गेम का नाम क्या था गाइस, मैं खुद ही भूल गया। मैं हर चीज़ भूलता रह गया भैंस पानी में। एक सेकंड गाइस, हो गया गाइस। मेरे को पानी पीना था तो मैं ऐसे पी नहीं सकता था ना गाइस। तो गाइस, आप लोग सोचोगे कि मैं रेगुलर फेसेस की वीडियो क्यों नहीं डाल रहा हूँ गाइस, क्योंकि मेरे फेसेस पे बहुत सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं। तो मैंने कई लोगों को सुना है कि मुस्टेक का हेयर कॉम्बो और कई सारे फेस वॉश आते हैं, तो उसको लगाने से, अरे यार ये बार बार पानी में गिर जा रही है, तो उसको लगाने से फेस और हेयर बहुत अच्छा बन जाता है। तो मैं भी खरीदूँगा। फिलहाल तो गाइज आज की वीडियो के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं खेलने जा रहा हूँ, अरे बाप रे, एक स्टंट कार। इसके गेम का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लूँगा। मतलब अभी मत जाके डाउनलोड कर लेना, पहले वीडियो पूरी देख लेना। तो गाइज इस गेम में आपको बहुत अच्छे अच्छे स्टंट्स करने को मिलेंगे। तो इसका गेम डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके डाउनलोड करो। अभी मत डाउनलोड करो, जब वीडियो ख़त्म हो जाएगी ना गाइज तो तब डाउनलोड कर लेना। तो फिलहाल अभी मैं टाइम पास क्यों करो, वीडियो को शुरू करते हैं। फिलहाल तो गाइस अभी हम लोग रेसिंग करेंगे आज, लेकिन गाइस रेसिंग का कहाँ गया यार, मेरे को स्टार्टिंग ही नहीं मिल रहा है गाइस। अभी अभी मैं रेस ख़त्म करके आया, मेरे को फिर से रेस स्टार्ट करनी है वीडियो बनाने के लिए, लेकिन गाइस मेरे को मिल ही नहीं रहा है। तो फटाफट से देखते हैं कहाँ पर है आखिर। मैंने कहीं तो देखा था, कहीं तो था गाइस। अरे यार मेरे को खुजली हो रही है, कहीं तो था गाइस। अरे बाप रे बाप रे बाप, अरे यार मेरे को नहीं मिल रहा है गाइस का। कहाँ पर होगा आखिर, मैं कब से तो गाइस ढूंढ रहा हूँ, नहीं मिल रहा है मेरे को। अरे अभी अभी तो रेस ख़त्म करके, यार ये बार बार आ जाए, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है ये गंदा वाला। अरे यार बच गए गाइस। एक तो यहाँ पे इतनी धूप है ना, और ऐसा पानी है पूरे ज़मीन का रंग का, ज़मीन के रंग का, कि पूरा कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है। मैं गाइस ये पैसा ले लेता हूँ फटाफट से। अरे यार मिल गया मिल गया मिल गया। चलो चलो चलो, रुको रुको रुको, शीशा फूट गया है गाइस, गजब बेइज्जती है। तो गाइस अभी मेरे को ये ऊपर वाला आपको दिख रहा है ना, तो ये मेरे को चाहिए ऊपर वाला। तो इसकी रेसिंग की स्टार्ट, अरे यार यहाँ से नहीं हो रही, तो इस रेसिंग की स्टार्ट, हाँ वहाँ से हो रही है, वहाँ से। तो गाइस वहाँ से मेरे को एंट्रेंस मिल गई यार, मिल गई वो रही। तो चलो, अरे रुक जा रुक जा रुक जा गाइस, उधर जाने के लिए हम लोग यहाँ से ऊपर शॉर्टकट तो ले सकते हैं, उससे पहले हम लोगों को ये पार करना होगा। अरे यार रुक जा, अरे यार रुक जा, अरे यार रुक जा रुक जा, अरे रुक जा भाई रुक जा, अरे रुक जा, चल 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 हो गए गाइस। यार मेरे पास एक आइडिया है, किनारे से ही निकल लेता हूँ मैं। टक्कर भी नहीं लगी गाइस। तो गाइस ये आ चुके हैं हम लोग रेस की स्टार्टिंग में। अगर आप भी चाहते हो कि मैं दूसरी रेस किस पे बनाऊँ तो लिख देना। अरे यार मैंने रिस्पॉन्स कर दिया, कोई बात नहीं गाइस, अपनी गाड़ी अच्छी बन चुकी है। तो फटाफट से ही वो गाइस, रेस तो बड़ी अच्छी बन रही है। तो गाइस गाइस, अरे यार इसकी स्पीड किलोमीटर, चल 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 चल। वो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं। तो गाइस अभी ये पार करना है। तो गाइस ये बहुत मुश्किल है, कठिन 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 कठिन। अरे यार, अरे गिर गया। हाँ फिर से रिस्पॉन करो, बंद करो, चुपचाप निकल लो। अरे भैया जी निकलो, अरे भैया जी, अरे भैया जी रुक जाओ, अरे भैया जी, अरे भैया जी देखो देखो, हमको नीचे मत ढकेलो। अरे भैया जी हमको उधर जाना है, देखो जाने दो भैया जी। अरे भैया, अरे भैया, अरे अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई बहुत लास्ट में आ चुके हैं, बहुत लास्ट में आ चुके हैं। ओके ओके, नहीं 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 यार, लास्ट में आके गिर चुका हूँ। अरे यार ये कहाँ स्पॉन कर दिया, अरे सबसे लास्ट में स्पॉन कर दिया, तुम लोगों की ऐसी की तैसी। भाई ओ भाई। तो गाइस यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं। तो यहाँ से हम लोग लगाएंगे मज़ेदार मज़ेदार जम नहीं हुआ, शीशा टूट गया, गजब बेइज्जती है। तो गाइस फटाफट से, आप लोग सोचेंगे मैंने रचित गेमिंग की चैनल पे कभी वीडियो आज तक नहीं बनाई, मतलब बनाई है, इतने महीनों बाद बना रहा हूँ, दो तीन महीने बाद, क्योंकि गाइस ये मोबाइल बहुत ख़राब हो गया था, तो इसे रिपेयरिंग के लिए भेजा गया था। तो गाइस
तो मैं अब वो रशीद गेमिंग प्रो के चैनल पे बना रहा था। फिलहाल तो गाइस मैंने एक न्यू चैनल बनाया है, तो यहाँ पे शीशा टूटेगा गाइस, शीशा टूटेगा। मैंने कहा आई शीशा क्यों नहीं टूटा भाई? जब भी मैं लगाता तो यहाँ पे शीशा टूटता है, आज क्यों नहीं टूटा? चलो भाई बढ़िया, ये है, अच्छा है। तो फटाफट से, लेकिन भाई मेरे को स्पीड में करना था, ऐसे नहीं, मेरे को स्पीड में चाहिए, स्पीड में। अरे यार मैं तो भूल ही गया था कि यहाँ पे स्पीड नहीं मिलती। मेरी तो किस्मत ही में कुछ नहीं लगा। मेरे को लगा स्पीड में आऊँगा, तेजी से यहाँ पे जाऊँगा। अरे यार मेरे बालों में बहुत खुजली हो गई है, तो मुझे लग रहा है मुस्टेक का हेयर कॉम्बो लगाना पड़ेगा। गाइस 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 गाइस, बच गया। तो गाइस देख सकते हैं, तो गाइस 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 गाइस, अरे बाप रे, अरे भैया जी। तो गाइस मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है। तो गाइस मैं अपनी आर्ट के चैनल, ये क्या आ गया? लेवल अप, टाइप फॉर डिटेल्स। एक सेकेंड, अरे कहाँ गया? तो गाइस हम लोग जरा यहाँ पे अपनी गाड़ी को फटाफट से पार्क करते हैं, और जरा ये स्पिन का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा लेफ्ट साइड में नीचे थोड़े, तो यहाँ पे अपनी गाड़ी को फटाफट से पार्क कर देते हैं। पार्क हो चुकी है, चलो स्पिन करते हैं। चलो फटाफट से स्पिन स्पिन स्पिन, जल्दी हो जा जल्दी हो जा। अरे यार 500 ही मिले, इस बार में कुछ अच्छा लिखा भी है रशीद गेमिंग। अरे यार चल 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 चल, जल्दी हो जा जल्दी हो जा जल्दी हो जा, चल चल। गोल्ड गोल्ड मिला, यस, सब 20 गोल्ड हो चुके हैं गाइस मेरे में। चल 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 चल, जल्दी हो जा जल्दी हो जा, चल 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 प्लीज़। ये 300 नहीं मिला, 3000 नहीं मिला, अजीब बेइज्जती है। चल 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 चल, हो जा हो जा हो जा, चल चल। एक और बचा है गाइस, 22 बार गोल्ड मिल, फिर से 500 यार। एक बार तो 3000 मिला था, अब तो 500 ही मिलने लगा, हद पार हो गई है यार, गजब बेइज्जती है। तो यहाँ पे भी करते हैं। तो गाइस, ओ भाई थोड़ा ज़्यादा बोला, 1000 मिला, कम से कम 1000 तो मिला यार, बच गया। चलो चलो, हो गया, और ये हो चुका है अपना गाइस रिपोर्ट। अब हम लोगों को बाद में मिलेगा। अरे यार एक चीज़ तो भूल ही गया, रिस्पॉन करो पहले, रिस्पॉन करो रिस्पॉन करो। अरे यार मैं ये कैसे करूँगा, मेरे पास तो स्पीड भी नहीं है, मैं गिरूँगा क्या यार? नहीं यार नहीं गिरा, लेकिन गिर तो गया भाई, मेरी किस्मत ही खराब है, मैं नीचे गिर गया। मेरे को वहाँ ऊपर जाना है। तो 3 2 1 लेट्स गो। चलो गाइस चलते हैं स्पीड में। यो हो जा हो जा हो जा, भगवान भगवान कृपा से हो जा हो जा हो जा हो जा। तो गाइस अगर आप चाहते कि मैं वहाँ तक पहुँच जाऊँ तो फटाफट से वीडियो का मतलब एक बहुत बढ़िया काम कर सकते हो, मतलब वीडियो को लाइक कर सकते हो, और जो भी लोग मेरे चैनल पे नए हैं ना तो उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो गाइस अरे यार, और ये चीज़ मेरे को वीडियो के एंड में बोलनी थी, तो मैंने अभी बोल दिया, चलो मैं वीडियो के एंड में भी बोल दूँगा। तो गाइस यहाँ पे मेरे को लगानी है जंप। तो गाइस आ चुका है फाइनल टास्क, अब यहाँ पे हो चुकी है हम लोग की रेस कंप्लीट। तो अब हो चुके हैं फाइनल टास्क, और ये 3 2 1 लेट्स गो, हो गया हो गया। अरे यार थोड़ा आगे तो नहीं निकल गया, और ये हो चुका है गाइस हम लोगों को कंप्लीट। तो गाइस आज की वीडियो बस यहीं पे ख़त्म होती है। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। तो गाइस जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑन नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर देना। तो या गाइस आज मेरा बर्थडे तो नहीं है, मेरा बर्थडे 9 दिसंबर को था, तो मैंने अच्छी वीडियो नहीं बना पाई, क्योंकि मेरे को बर्थडे के दिन कोई चीज़ करना अच्छा नहीं लगता, इसलिए गाइस मैंने बनाया नहीं। तो गाइस वीडियो बहुत पसंद आई तो लाइक कर देना, और अच्छी लगी तो शेयर भी कर देना गाइस। तो गाइस देख सकते हैं मेरी गाड़ी का हालत ख़राब हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे ओ भाई स्पिन मिल गया है, चलो। अरे भाई ये सब क्या है? अरे भाई अरे भाई अरे भाई। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ये स्पिन मैंने ले लिया, वाओ।